अस्सलाम गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। गाइस, आज हम थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे एसी फ़ैन के ऊपर, एसी की फ़ैन की आवाज़ के ऊपर। कुछ लोगों ने क्वेश्चन किया है चैनल के ऊपर कि एसी की फ़ैन की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, बहुत ज़्यादा शोर मच रहा है। तो वो उसकी आज मैं आपको थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन देता हूँ कि वो आवाज़ क्यों आपकी ज़्यादा आ रही है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, जब आप अपना एसी ऑन करते हैं तो फ़ैन की आवाज़, आपका फ़ैन चलने शुरू होता है गाड़ी को ठंडा रखने के लिए, और कंप्रेसर वगैरह को अच्छा चलाने के लिए फ़ैन आपको ऑन होता है। सही है। अब उस फ़ैन की जो स्पीड है वो डिपेंड करती है कि आपने अपनी गाड़ी का टेम्परेचर, जो क्लाइमेट कंट्रोल का टेम्परेचर है, वो कितना रखा हुआ है। अभी आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। मैं एसी ऑन करूँगा और आपको फ़ैन की आवाज़ सुनाऊंगा एट 28 डिग्रीज। सही है। लेट मी ओपन माई विंडो, रोल डाउन माई विंडो। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल 28 पे एसी चलाते हैं। फ़ैन की आवाज़ सुनाता हूँ आपको मैं। ठीक है, इट्स नॉट वेरी लाउड। अब मैं इसका टेम्परेचर डाउन करूँगा, देखना फ़ैन ऊंचा हो जाएगा, आपकी फ़ैन की स्पीड तेज़ हो जाएगी। देखिए, फ़ैन की स्पीड ऊपर हो गई है, आरपीएम बढ़ गया फ़ैन का। फ़ैन इज़ मोर नॉइजी नाउ। तो गाइस, दिस इज़ कम्प्लीटली नॉर्मल। अगर आपकी फ़ैन की आवाज़ आ रही है, जैसे ही आपका इंजन स्टार्ट होएगा तो आपकी फ़ैन की आवाज़ ज़ाहिर बात अभी कम हो जाएगी, क्योंकि इंजन की नॉइज़ भी होती है अपनी। लेकिन हाइब्रिड मोड पे आपको ज़्यादा आवाज़ आएगी। लेट मी लोअर द स्पीड अगेन, 28 29 पे करने दें। अब देखना फ़ैन की आवाज़ फिर कम हो जाएगी। सी, द फैन इज स्लोअर नाउ। तो दिस इज़ अ नॉर्मल थिंग, यू डोंट नीड टू वरी अबाउट इट कि आपकी फ़ैन की स्पीड, फ़ैन की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। ये नॉर्मल चीज़ है, यू डोंट नीड टू वरी अबाउट इट। योर कार इज़ फाइन। ठीक है गाइस, ये थी आज की वीडियो, और वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।